રામનવમી નિમિત્તે કાલાઘોડા પાસે આવેલ શ્રી રામજી મંદિર ખાતે વિપક્ષ નેતા ચંદ્રકાંત શ્રીવાસ્તવ પોતાના પરિવાર સાથે પૂજા અર્ચના કરી હતી હિન્દુ ધર્મમાં રામનવમી વિશેષ મહત્વ ધરાવે છે જે દર વર્ષે ચૈત્ર સુદ નવમીના દિવસે ઉજવવામાં આવે છે અયોધ્યામાં આ દિવસે ભગવાન શ્રી રામનો જન્મ થયો હતો આ કારણે દર વર્ષે આ તારીખને રામ જન્મોત્સવ તરીકે ઉજવવામાં આવે છે ત્યારે વડોદરા કાલાઘોડા પાસે આવેલ શ્રીરામજી મંદિર ખાતે વિપક્ષ નેતા ચંદ્રકાંત શ્રીવાસ્તવ પોતાના પરિવાર સાથે મંદિરમાં પૂજા અર્ચના કરી હતી बरसों पुराना मंदिर है और बरसों पुराना मंदिर के अंदर हमारे मंत्र की आस्था है आस्था के साथ साथ में भगवान के प्रति उनका जो लगाव है वो एकदम हद के पार है इस मंदिर के निर्माण के लिए चाहे कितने भी विघ्न भी है लेकिन हमारे मंत्र ने उसको छोड़ा नहीं सवाल यह है कि तुम्हारे राम भक्त का लगाव कैसा है वो लगाव से इस मंदिर का निर्माण भी हुआ आज हजारों लोग आते हैं यहाँ पर और इनका आशीर्वाद भी लेते हैं मेरा मानना है कि भगवान राम मर्यादा पुरुषोत्तम राम थे और उसमें से लोगों को सीखने के जैसा है आज उनका जन्मदिन है लोग नमन कर रहे हैं मैं मानता हूँ के बड़ौदा शहर पर भगवान राम की छत्र छाया रहे उनके आशीर्वाद रहे, इस बड़ौदा शहर के ऊपर कोई तकलीफ ना पड़े और हर परिवार सुख सुख शांति से रहे ऐसी भगवान से प्रार्थना करता हूँ भगवान को जहाँ जहाँ मर्यादा पुरुषम जिस जिस तरह के चले हैं उस तरह का आशीर्वाद लेकर मैं समाज के अंदर जो समाज के काम कर रहा हूँ मैं भगवान मेरे को बहुत ताकत दे बहुत शक्ति दे बहुत आशीर्वाद दे ताकि मैं अच्छे काम लोगों के कर सकूं यही प्रार्थना है भगवान से जय राम जय राम राम जन्म दिवस छे आनंद नो दिवस छे जनता पण आवे छे अपना आशीर्वाद लेवाने आपी रहा छे બધાને जी आगे राम हा, मीणा जी को हार्दिक अभिनंदन બધાને